कार्डम नमस्कार समूह नरेशकार विलाइट दर्शक मैं स्वागत जानसो एक मुहूर्त मैं उपस्थित आसो डिफू सहर स्थित रंगखेलान जी डन बस्को स्कूल सम्मुख आसलते अल पार्टी हिल्स लीडर्स कन्फारेन्स चमुक ए पी एस एल सी आम जो ए पी एस एल सर कथा जो उल्लेख करूँ कार्बि आंगलंग सबातुक शक्तिशाली आंचलिक राजनैतिक दल भी कब लगे ए पी एस एल सी और ए पी एस एल सिये नटा दाबी सम्बलित जी अनहन कार्यसूची ग्रहण करते अनहन कार्यसूची आज मैं उपस्थित आसो और आसलते कार्यसूची केनेधरणे लैसे और दबी समूह के सको कथा मैं जानवर आसलते जत्न करम आज आसलते देखने पा गई है जो कल जुलाई त्रिश तारिखर पर जी अनहन कार्यसूची ग्रहण करते आज एक तारिखर दिनाखनो एनेधरण आज इतना अनहन कार्यसूची रूपायण करते और जी अनहन कार्यसूची अनहन कार्यसूची आसलते सुदूर डिमाहासर पर सकोरे परिचित युव राजनीतिविद कब लगे दानियल लांगासा डांगरिया उपस्थित आसे मैं कथ पातीम और जीवन संगी कब लगे और मैं आसलते प्रथम मैं ए पी एस एल सी तथा अल पार्टी हिल्स लीडार्स कन्फारेन्सर जी सभपति केन्द्रीय समितर सहित मैं कथ पाती जत्न करम सर प्रथम मैं नरेश कार्बि लाइव तरफ स्वागत जानसो प्रथम मैं अपना जानव विचार आपनलोर जी कार्यसूची आपनलोर जी दबी दबी समूह विषय आपुनी कि कब आमार दबी तो फार्ष्ट अटोनमा स्टेट तो इतना पंचाश बस बेसि आमक दी पे कन्स्टिट्यूशन तो लिखा कन्स्टिट्यूशनल राइट आसे आमक अटोनमा स्टेट सोकाले क्रियेट कर लगे दिया तो दिसे क्रियेट करा ना कथा सेकारे क्रियेट कर लगे और क्रियेट नकने आजिर कार्बि आंगलंग और डिमाहासाओ अटोनमा स्टेट बी डिक्लेयर करकाश करी अटोनमा स्टेट बी निजे निजे प्रकाश प्रकाश कर আমার ইয়াত এটা কথা আছে যে ইলেকশন তো একো কামৰ কাৰণে নহয় বুলি মানুহবিলাক ভাবে ইলেকশন তো ইলেকশন হলে জিকিলে কাম কৰিবৰ কাৰণেহে কৰে কিন্তু এটা ইলেকশন জিকা সকলে পি জি আৰ ভি জি আৰ মাটিৰ পৰাও এনক্রোচাৰসকলক এভিকশন নকৰে তেওঁলোকে সেইকাৰণে তেওঁলোকৰ ইলেকশন জিকিছে যেতিয়া তেওঁলোকে এভিকশন সোনকালে কৰিব লাগে এইটো আমি দাবী কৰিছো আৰু আৰু এটা আছে যে কিবা এটা আছে এই ইণ্ডিয়া গৰ্মেণ্টৰ ভিতৰত আসাম গৰ্মেণ্টৰ ভিতৰত ইণ্ডিয়া নহয় আসাম গৰ্মেণ্টৰ ভিতৰত কিবা আছে এই এজেন্টছ প্ৰভোকেটিৰ সকলে আছে যে আমাৰ ট্ৰাইবেল সকলৰ মাজত কাজিয়া লগাই থাকে সেইকাৰণে সেই কাজিয়াটো কেতিয়াও কৰিব নালাগে বুলি আমাক এথনিক কনফ্লিক্টছটো তেওঁলোকে ক্ৰিয়েট কৰিব নালাগে বুলি আমি ডিমাণ্ড কৰিছো আৰু লগতে পাৰাগ্ৰাফ 2 সাব পাৰাগ্ৰাফ 7 মতে 6 শিডিউল তাৰ মতে ইলেকশ্যন পাতিবলৈ আৰু ভোটাৰ লিষ্ট বনাবলৈ কাউন্সিলৰ ভোটাৰ লিষ্ট বনাবলৈ ল'টো বনাব লাগে বুলি তাত লিখা আছে মেণ্ডেট আছে তাৰ উপৰিও আমাৰ অনাৰেবল হাইকোর্টে অৰ্ডাৰো দিছে 2018ত যে এক প্ৰথমতে ছমাহ বুলি কৈছিল তাৰপাছত এক বছৰৰ ভিতৰত বনাব লাগে বুলি কিন্তু এতিয়াতো 7 বছৰে হৈ গ'ল বনা নাই সেইকাৰণে এই কাউন্সিল অটোনমাস কাউন্সিল কাৰ্বি আংলঙত সোনকালে সেই লটো বনাব লাগে বুলি আমি দাবী কৰিছোঁ 125 কনষ্টিটিউচন এমেণ্ডমেণ্টৰ বিষয়ে কি ক'ব আপুনি 125 এমেণ্ডমেণ্টছটো সেইটো কথা তাত কৈছে 125 এমেণ্ডমেণ্টত আর্টিকল 280 মতে ফাইনেন্স কমিশনে ফান্ড কিমান আমাক দিব লাগে কাক ইউনিয়ন গভর্নমেন্টক স্টেট গভর্নমেন্টক আৰু পঞ্জাত আৰু মিউনিসিপাল সকলক কিমান টকা দিব লাগে বুলি রিকমেন্ড কৰিব লাগে বুলি তাল লিখা আছে রিকমেন্ডে কৰিব দেই অর্ডার নহয় ইন্ডিয়া গভর্নমেন্টে নামানিবও পাৰে এনেকা কথা রিকমেন্ডে কৰিব এতিয়া সেই রিকমেন্ড কৰিবলৈ তাত তেওঁলোকে আমাৰ অটোনমাস কাউন্সিলক পাৰাগ্ৰাফ বিবি সাব পাৰাগ্ৰাফ নহয় সাব ক্লজ বিবি তাতে সোমোৱাবলৈ বা সাব ক্লজ
ওয়ান সি তাতে সোমাবলে বিচাৰিছে যদি হেতু করে তেতিয়াহলে আমার অটোনমাস কাউন্সিলটো পঞ্চায়েত লেভেলতে হৈ যাব আমার যে ইমান উখ আছে এটা পঞ্চায়েত লেভেললৈ নমাই থৈ দিব এটো একো কামত নহব অটোনমাসও নহব তেতিয়াহলে সেই কারণে আমি কৈছো যদি 280 যদি এমেন্ড কৰিব লাগে আৰু আমাৰ পঞ্চায়েত অটোনমাস কাউন্সিল যদি তাত সোমোৱাব লাগে তেতিয়াহলে 280 ক্লজ 3 সাব ক্লজ এ তাত লিখা আছে ইউনিয়ন এণ্ড দ্য ষ্টেট বুলি বৰ্তমান লিখা আছে তাতে ইউনিয়ন কমা ষ্টেট এণ্ড অটোনমাস ষ্টেট অৰ অটোনমাস কাউন্সিল বুলি তাত সোমোৱাব লাগে বুলি আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ আমি দাবী কৰিছোঁ এতিয়া নহয় এইটো যোৱাবাৰ যেতিয়া আনন্দ শর্মা কমিটি আহিছিলে তেতিয়াও আমি মেমোরেন্ডাম এইটো কথা সাবমিট কৰিছিলোঁ তেতিয়াহলে আমাৰ রিকমেন্ডেশনটো ফাইনেন্স কমিশনে রিকমেন্ডেশনটো কৰিব পাৰিব এইটোৱে কথা উইদাউট লোৱাৰিং মানে আমাৰ পজিশন আমাৰ ষ্টেটাছটো ননমুৱাকৈ ওপৰত থৈ পেলাই আমাক ফান্ডটো ৰিকমেণ্ড কৰিব পাৰিব তেতিয়া ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু এটা কথা মই জানিব বিচাৰিছোঁ যে আজি আপোনালোকৰ যি অনশন কাৰ্যসূচী আপোনালোকে কাৰ্বি আংলং জিলাৰ আয়ুক্তক আপোনালোকে স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰা বুলি আমি ইতিমধ্যে জানিব পাৰিছোঁ স্মাৰক পত্ৰত কি কি কথা উল্লেখ কৰিছে জনাব নেকি এই যিটো আমি কোৱা হৈছে স্মাৰক পত্ৰ এইবিলাক আমি লিখিছোঁ টোটেল নাইন পইণ্টছ ইনক্লুডিং টোটেল নাইন পইণ্টছ ইনক্লুডিং ক্রিয়েশন অফ অটোনমাস স্টেট ইনক্লুডিং মডিফিকেশন অফ 125th এমেন্ডমেন্ট আৰু মেকিং অফ রুলস ফর ইলেকশন এণ্ড দেন আৰু আছে বহুত কথা ইয়াত লিখা হৈছে 243D পঞ্চায়েত ইয়াত ইম্পোজ কৰিব নালাগে আর্টিকল পঞ্চায়েতৰ ব্যৱস্থা কাৰ্বি আংলং জিলাত কৰিব নালাগে নালাগে আমাৰ সেইটো কথা নহয় আচলতে পঞ্চায়েত কৰিব লাগে কিন্তু পাৰ্ট 9 কনষ্টিটিউচনত পাৰ্ট 9 পঞ্চায়েতটো আমাক নালাগে যিটো আৰ্টিকল 243 সাব ক্লজ ডি তাত লিখা আছে বাই হোৱাট এভাৰ নেম কল বুলি সেইটোহে আমাক দিব লাগে আৰু এই কথাটো সিক্স শ্বিডিউল পেৰাগ্ৰাফ 3 EFG তাত অলৰেডি লিখা আছে সেইটো মতে আমাৰ নিজৰ পঞ্চায়ত অলৰেডি বহুতবাৰ ক'লোঁ কাৰ্বি আংলং হ'লে কাৰ্বিসকলৰ হ'লে শ্বেৰৱান কে এইটো আগৰ পৰা আছে থাউজেণ্ডছ ইয়াৰ্ছ পৰা আছে হাজাৰ বছৰ পৰা এইটো চলি আছে সেইটো থাকিব লাগে আৰু ডিমাহ চাওসকলৰ ৰাজি নাই চখ বুলি আছে সেইটো থাউজেণ্ড ইয়াৰ্ছ পৰা আছে সেইটো থাকিব লাগে কুকিসকলৰ মাৰ থাদৌসকলৰ টুলচুং ৱাইচা বুলি আছে সেইটো থাকিব লাগে তেওঁলোকৰ পঞ্চায়ত এতিয়া আমাৰ পঞ্চায়ত আৰু ৰেংমাসকলৰ ইঞ্জাং তিৰুপুনিয় চংচাডুৱেন বুলি আছে সেইটো থাকিব লাগে আৰু শ্যামসকলৰ মুকম চৌহুবান বুলি আছে সেইটো থাকিব লাগে খাচীসকলৰ দৰবাৰ স্নং বুলি আছে সেইটো থাকিব লাগে আৰু গাৰোসকলৰ শংখ দিল গাপা বুলি আছে সেইটো থাকিব লাগে আৰু তিৱাসকলৰ মই নামটো এতিয়া পাহৰিলোঁ তেওঁলোকৰ নিজৰ ট্ৰেডিশ্যনেল ভিলেজ কাউন্সিল আছে সেইটো থাকিব লাগে বুলি আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ আমাৰ মেমৰেণ্ডামতো এতিয়াও লিখিছোঁ আগতো লিখিছোঁ আনন্দ শৰ্মা কমিটিকো এইটো লিখা হৈছিল আনন্দ শৰ্মা কমিটিয়ে একচেপ্টো কৰা হৈছিল এইটো পাৰ্লিয়ামেণ্ট টেবুলত প্লেচো কৰা হৈছে কিন্তু এতিয়া যিটো 125th এমেণ্ডমেণ্ট বিল কৰিছে তাত সেইটো ইনক্লুড নকৰিলে সেইকাৰণে আমি অপোজ কৰিছোঁ এইটো ইনক্লুড কৰিব লাগে বুলি আৰু পঞ্চায়ত এইটো পাৰ্ট 9ৰ পঞ্চায়তটো আমাক দিব নালাগে সেইটো বুলি কৈছোঁ হয় এইখিনিতে আপোনাৰ কেহৰ মোৰ প্ৰশ্ন হ'ব আচলতে শ্বেৰৱান কেপ এই শ্বেৰৱান কেপৰ বহুতৰ মাজত আচলতে এইটো বিভিন্ন ধৰণৰ কথা ওলাইছে আচলতে ছ'চিয়েল মিডিয়াত হওক বা আমি চাইছোঁ যে আচলতে শ্বেৰৱান কেপটো হৈছে পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙতহে এই যিটো চৌজুন যিটো কাৰ্কলি কৰা হয় আচলতে সেইখিনিতহে জোটাং অৰ্থাৎ যিটি নিয়ম নীতি সংস্কৃতিৰ ক্ষেত্ৰতহে প্ৰযোজ্য বুলি কয় আচলতে আমাৰ যিটো পূব কাৰ্বি আংলঙত আচলতে শ্বেৰৱান কেপটো প্ৰযোজ্য নহয় কিন্তু আপোনালোকে দাবী কৰিছে যে এইটো যিটো ভিলেজ কাউঞ্চিল গঠনৰ প্ৰক্ৰিয়াটো শ্বেৰৱান কেপ হ'ব লাগে বুলি কৈছে কি ক'ব আপুনি ৰাইজক ইয়াৰ বিষয়ে আপুনি বিতংভাৱে কি ক'ব সেইটো আমাৰ কাৰ্বি সমাজৰ ভিতৰত ডিভাইড কৰিবলৈ বিভাজন কৰিবলৈ কাৰণেহে এইটো আমাৰ
বংগসেনা আর নন ট্রাইবেল সকলের আর এস এস সকলে এই করেছে মই এই কব পার যে আমি আমার রজায় কইছে শেরওয়ানকে রজা যাত মিটিং পাতে তো শেরওয়ানকে বলে কয় নাম তো শেরওয়ানকে শেরওয়ানকে মানে অনারেবল মেম্বার্স টেন অনারেবল মেম্বার্স এই নাম হয়ে গেল এই ইট ইজ নমেনক্লেচার জাস্ট লাইক পঞ্চায়েত পঞ্চায়েতো পাঁচজন কমিটি বলে কৈছে পাঁচজনের মেম্বার কমিটি কিন্তু এটা পঞ্চায়েত ত্রিশজন আছে তথাপিও তো পঞ্চায়েত বলে কই আছে পাঁচজন বলে কই আছে তার মানে এইটো নমেনক্লেচার হয়ে গেল নাম এটা হয়ে গেল সেই কারণে আমার রজা সকলের যুক্ত মিটিং পাতে রংহাং রং বঙত তো শেরওয়ান কেপ বলে আছে কিন্তু অনারেবল মেম্বার তো 51 আছে তো সেই কারণে এই আমার কার্বি সকলে এই ভুল বুঝিব নালাগে যদি কোনোবাই কয় সেই আমার মজার বিভাজন করবলে চেষ্টা করেছে হয় ধন্যবাদ জানাইছো মই আসলতে ডিমাহাসরপা আসলতে আইছে সুদূর ডিমাহাসরপা সকলরে পরিচিত বলে কব লাগিব দানিয়েল লাংথাসা আসলতে যুব রাজনীতিবিদর ভিতর মোস্ট পপুলার পলিটিশিয়ান বলে কলে দানিয়েল লাংথাসা এগারী হয় প্রথমতে আপনার স্বাগত জানাইছো আজি আপনি কার্বি আংলর যে ডিফুসর স্থিত ইয়াত রংখেলানত ডনবস্কোর সন্মুখত যে অনহন কার্যসূচী গ্রহণ করে আছে আর এপি এস এল সি সকলে নটা সম্বলিত যে দাবিরে যে কার্যসূচী গ্রহণ করেছে আপনার তরফর পর কি কব মানে আজি ইয়াত যুক্ত হাঙ্গার স্ট্রাইক চলি আছে অর্গানাইজ বাই এপি এস এল সি আর মেইন কথা যুক্ত ডিমান্ড আছে ইয়াত আর যুক্ত আমার রাইটস আছে এইটু সাপোর্ট করিব কারণে আইছো মই আজি হাম লোক নে ভি হাফলং মে এক হাঙ্গার স্ট্রাইক কিয়া থা 12 তারিখ কো এক হপ্তা কা ওয়ান উইক হাঙ্গার স্ট্রাইক উসমে ভি হাম লোক কা জো জো মাঙ্গে থা উসমে ইয়াহা আজ জো জো ডিমান্ডস হে উসমে মিল জুলতা হে জেসে কি ইমপ্লিমেন্টেশন অফ আর্টিকল 244 এ রিভিউ রিওয়ার্কিং অফ 125 কনস্টিটিউশন অ্যামেন্ডমেন্ট বিল implementation of Guwahati High Court to the council to conduct its own election and to make election rules under para 2 sub para 7 so ye sab demand hum log ko bhi tha hum log ne bhi 7 din ka hunger strike jab rakha tha 12 tarikh se 19 ko khatam hua tha to us time mein bhi JI Khatar ji aur uska team log ne aake Haflong mein hame সাপোর্ট দিয়া থা সমর্থন দিয়া থা হামারা অনশন মে আকে বেঠা থা হাম লোক কে সাথ এক দিন তো ইসলিয়ে আজ হাম লোক ভি ইহা আয়া হে আপনা তরফ সে সাপোর্ট দেনে কে লিয়ে আপ লোক কা জো 12 জুলাই কা জো ভুখ হরতাল কিয়া থা আপ লোক এক সপ্তাহ কে লিয়ে ভো কোন সা আপ লোক পলিটিক্যাল অর্গানাইজেশন সে কিয়া থা ইয়া থোড়া ডিটেলস মে বতাই গিয়া কিয়া জো হাম লোক নে 12 তারিখ কো জো হাঙ্গার স্ট্রাইক কিয়া থা হাফলং মে ডিমাহাসাও ডিস্ট্রিক্ট মে वो एक कमिटी हम लोग ने बनाया है ये एक नॉन पॉलिटिकल कमिटी है सिख शेड्यूल प्रोटेक्शन कमिटी सिख शेड्यूल प्रोटेक्शन कमिटी SSPC बोल के लेकिन ये जो कमिटी है इसका मेंबर्स विभिन्न मतलब पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर भी हो सकते हैं नॉन पॉलिटिकल के भी हो सकते हैं जैसे कि NGO के भी हो सकते हैं तो हमारा जो मेंबर्स है वो ऑलमोस्ट सब अलग अलग ग्रुप से बिलोंग करता है और सब भी वेलकम है उसमें आने के लिए तो हम लोग ने वो SSPC ग्रुप के तरफ से ऑर्गेनाइजेशन ये हंगर स्ट्राइक किया था कार्बियांगलोंग का जो पॉलिटिकल सिनेरियो है उसके बारे में क्या बोलना चाहेंगे आप क्योंकि देखा गया है कि लास्ट जो MP इलेक्शन है एक्चुअली 26 MSC कॉन्स्टिट्यूएंसी में 9 MSC कॉन्स्टिट्यूएंसी में तो एक APSLC जीत गया था तो क्या बोलना चाहेंगे अगर देखा जाए अगर हम लोग देखा जाए कि कांग्रेस से अगर आप लोग अलायंस करके APSL से अगर वो कंटेस्ट करते तो जीत जाते हैं लेकिन वो तो नहीं हुआ है लेकिन एक बात सच है कि पहले जो लास्ट टाइम जो MP इलेक्शन में बहुत कम वोट मिला था लेकिन इस बार बहुत अच्छा वोट मिला है सो आप इसके रिगार्डिंग क्या बोलना चाहेंगे आप सी ये तो मेरा पर्सनल ओपिनियन हो जाएगा क्योंकि अभी मैं APSLC का ना मेंबर हूँ ना कोई भी पॉलिटिकल का मेंबर हूँ आई एम नॉट ए मेंबर ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी फिलहाल तो लेकिन पॉलिटिकल सिनेरियो अभी कार्बी आंगलोंग को बोलेगा तो देखो एनी पॉलिटिकल पार्टी हैज़ अ राइट टू कॉन्टेस्ट इलेक्शन ये तो वन पार्टी टू पार्टी डेमोक्रेसी सिस्टम नहीं है इंडिया का तो आप लोग को मालूम है मल्टी पार्टी है
तो बहुत लोग बोलते हैं कि हाँ एक साथ शायद कांग्रेस और वो APHLC अलायंस होने से शायद होगा। देखो अलायंस हो सकता है नहीं हो सकता है, लेकिन मेरे ख्याल से सबसे इम्पोर्टेंट है कि अपना काम मुद्दों को लेके लड़ना। और एक एक पॉलिटिशियन आज का दिन में, अभी हम लोग का डिस्ट्रिक्ट में और कार्बी आंगलोंग में सेम प्रॉब्लम है। आज एक समय आ गया है एक मॉरलिटी को लेके, वी वांट मॉरल पॉलिटिशियंस, एक मॉरलिटी को लेके आगे चलना है। यहाँ में कोई कोई लोग हिंदू है, कोई क्रिश्चियन है, ज़्यादातर यू नो कोई कोई मुस्लिम भी हो सकता है। हम देखता है क्रिश्चियन लोग रोज चर्च जाता है रेगुलरली, संडे तो जाता ही जाता है, अभी बाकी दिन भी जाता है। और आजकल अभी BJP के अंदर में तो नया एक टू हिंदुत्व जगह है ना, तो हिंदू लोग भी एकदम मंदिर जाते हैं, रैली करते हैं, यात्रा निकालता है। भगवान को क्यों मानता है हम लोगों? भगवान ने क्या बोला? सही काम करने के लिए बोला ना। भगवान से आप बाइबल निकालो, कुरान निकालो, गीता निकालो, हमको एक चैप्टर दिखाओ, नहीं तो एक लाइन दिखाओ जहाँ में लिखा है कि करप्शन करना अच्छा है। माटी का कॉम्पेंसेशन का पैसा चुरा के अपना जेब में डालना अच्छा है, वो कहाँ लिखा है बोलो तो? 10 करोड़ का रोड का काम निकला है, उधर में से हम 10% हम कॉन्ट्रैक्टर से लेके हम रख लेना, वो अच्छा काम है, वो कौन सा किताब में लिखा है हमको दिखाओ? लेकिन होता है ये सब काम, हो रहा है। तो इसलिए आज सब हम लोग को यहाँ में प्रॉब्लम है मॉरल। हम लोग भगवान को पूछता है, लेकिन भगवान जो बोलता है और किताब में जो लिखा है वो सब वाला काम हम लोग को नहीं मानता है, इसलिए हम लोग को पाप मिलता है। तो मॉरलिटी का रास्ता चुनना होगा हम लोग को। और यहाँ का जो पॉलिटिक्स आपने जो पूछा ना, कार्बी आंगलोंग का पॉलिटिक्स, घूम फिर के हम पार्टी वार्टी और नहीं बोलेगा, सब सुन सुन के पक गया, मतलब दिमाग पक गया। अभी मॉरल पॉलिटिशियंस, मॉरलिटी जो मानने वाला लीडर्स, वो लोग आगे निकलना पड़ेगा, और पब्लिक भी खुद मॉरल होना पड़ेगा। और जो मॉरल जो लेके सच्चाई का रास्ता लेके जो करना चाहता है पॉलिटिक्स, उसको सपोर्ट करना है, तो तभी हम लोग उनका और हम लोग का जो राइट्स है ना वो बचेगा। अभी देखो कार्बी आंगलोंग में अभी किसका वोट लेके इस बार जीता आप बोल सकता है? ट्राइबल वोट को तो हम लोग डिवाइड कर देता है। अभी देखो नॉन ट्राइबल हमारा दुश्मन नहीं है, हम नॉन ट्राइबल को अपना दुश्मन नहीं मानता है, लेकिन जो नॉन ट्राइबल शेड्यूल एरिया में बैठा है स्टार्टिंग से, वो लोग यहाँ में अपना घर मानना चाहिए वो लोग को भी, ना कि हम लोगों ने अपना घर को। देखो मेरा छोटा मोटा घर है, 2 रूम है, कोई आया गेस्ट हम बैठने दिया, आप आओ आके बैठो खाना खाओ, लेकिन खाना खाया अच्छा से हम वो गेस्ट को वेलकम किया। मेरा 2 ही रूम है और हम लोग घर में 3 आदमी है हम लोग, हाँ। लेकिन अभी वो गेस्ट धीरे धीरे क्या करा, 20 आदमी को लेके आ गया। अभी वो 20 आदमी बोलता है हम आपका घर में ही रहेगा, तो हम कहाँ रहेगा? हमको तो हम तो खुद का रूम से बाहर जाना पड़ेगा ना। तो कॉन्सेप्ट वही है, आज के दिन में कार्बी लोग खुद यहाँ में माइनॉरिटी हो गया। कार्बी आंगलोंग नाम जो है ना, अभी कार्बी अगर और 20 साल में अगर 30% पहुंच जाएगा, तो ये नाम भी और कार्बी आंगलोंग नहीं रहेगा ना, तब तो कोई नया दूसरा नाम रख दो तब तो। इसलिए ये सब चीज़ को बचाने के लिए, अपना को पैसा से पैसा लेके हम लोग डिवाइड नहीं होने के लिए आगे जाना है, तभी हम लोग को अपना फ्यूचर नेक्स्ट जनरेशन के लिए एक कार्बी आंगलोंग छोड़ के जा सकेगा, एक नेक्स्ट जनरेशन के लिए डिमा हासाओ भी छोड़ के जा सकेगा हम लोग। ठीक है, और एक मैं प्रश्न करना चाहूँगा वो पॉलिटिकल के रिगार्डिंग ही, क्योंकि देखा जाए तो लास्ट का जो MP इलेक्शन है, MP इलेक्शन में एक्चुअली जो रूलिंग गवर्नमेंट है BJP, एक्चुअली उन लोग तो नेशनल पोलिटिकल पार्टी से टक्कर होना चाहिए, लेकिन APHLC से बहुत अच्छा से टक्कर हुआ है। तो देखा जाए कि अगर अगले साल जो MLA इलेक्शन होगा, तो बहुत चांसेस है कि APHLC रीजनल पॉलिटिकल पार्टी से ही अच्छा सा टक्कर होगा फिर से। इसलिए उन लोग जो कार्बी आंगलोंग में जो उन लोग सिक्स शेड्यूल का जो वर्कशॉप दे रहा है, ऐसे बोला गया है कि एक आरोप है कि उन लोग APHLC का जो सिक्स शेड्यूल अवेयरनेस है वो तो झूठा है, वो कंप्लीट नहीं, इनकम्प्लीट है जो अवेयरनेस है, वो बोल के उन लोग अभी वर्कशॉप दे रहे हैं, उसके रिगार्डिंग क्या बोलना चाहेंगे आप? देखो हम पॉलिटिक्स में
नया हमको बोल सकता है, बिकॉज हम पॉलिटिक्स में अभी जुड़ने वाला फुल टाइम पॉलिटिक्स में ये 6 साल ही हुआ है, 6 साल लंबा नहीं है, हम मानता है हमसे बहुत सीनियर लोग हैं पॉलिटिक्स में, लेकिन ये 6 साल में ये कम हो सकता है, ये 6 साल, लेकिन ये 6 साल में सिक्स शेड्यूल के बारे में डिटेल्स में बात करने में उसमें तो हम बाकी लीडर्स को आज तक नहीं देखा। हम मेरा पर्सनल मेरा एक्सपीरियंस है कि जे आई कथर जी, तब में तो APHL से पार्टी भी नहीं था, तब से 2016-17 तब में हम फुल्ली पॉलिटिक्स में भी नहीं घुसा, और उसका भी APHL से पार्टी नहीं था उस टाइम में, फिर भी उस टाइम से वो सिक्स शेड्यूल के बारे में बात कर रहा है, सिक्स शेड्यूल के बारे में अवेयरनेस दे रहा है। सिक्स शेड्यूल बहुत सारा चैप्टर्स है सिक्स शेड्यूल पे, ठीक है, अभी आप बताइए अभी का प्रेजेंट BJP में बोलिए नहीं तो दूसरा पार्टी में बोलिए, और काउंसिल में जो बैठा है वो लोग का मुँह से तो हम कभी भी सिक्स शेड्यूल पहले में डिटेल्स में बात करने वाला हम सुना नहीं अभी, लेकिन इस बीच में हम देखा है कि बहुत सारा मीटिंग्स हो रहा है। हाँ, तो हम बोलना चाहता है कि एटलीस्ट आप लोग शुरू तो किया सिक्स शेड्यूल के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए, अगर कोई कोई लीडर्स को लगता है कि APHLC नहीं तो JA Kathar जी गलत फैला रहा है, तो आपका भी तो ड्यूटी है ना सिक्स शेड्यूल के बारे में अवेयरनेस देने के लिए, आप लोग को तो कभी नहीं दिखा अवेयरनेस देने के लिए, अभी देने के लिए क्यों शुरू हुआ खराब है हम नहीं बोल रहा है, अच्छा है, ये काम पहले से होना चाहिए था। काउंसिल के पास में तो पावर है, काउंसिल तो उसके पास पैसा है, स्कूल में हम बोलता है स्कूल में हाई स्कूल में एक सब्जेक्ट डाल दो सिक्स शेड्यूल के बारे में, क्या कले रुक रहा है। तो आज के दिन में मैक्सिमम हम लोग का ट्राइबल लोग 95% हम बोलेगा सिक्स शेड्यूल क्या है मालूम नहीं है, आप गांव में जाइए ना क्या है मालूम नहीं है, तो सिक्स शेड्यूल पढ़ाने सिखाओ आप लोग तो एटलीस्ट, क्योंकि JA Kathar जी और उसका टीम कितना सालों से सिक्स शेड्यूल के बारे में जागरूकता दिला के हम भी एज ए मतलब यंग लीडर वो लोग से इंस्पिरेशन मिला, तो बाकी लोग भी आप लोग करिए ना कंप्लेन करने के बदले, तो मेरे ख्याल से तो अच्छा है बिकॉज ऑफ लीडर्स लाइक JA Kathar आज का दिन में काउंसिल लोग भी सिक्स शेड्यूल के बारे में अवेयरनेस दे रहा है, ये रिजल्ट ये है, मतलब JA Kathar जी का इन्फ्लुएंस से आज काउंसिल सिक्स शेड्यूल के बारे में बात करने लग गया, रियलिटी ये है, मतलब नहीं तो वो लोग कभी नहीं करता रहा। मतलब BJP लोग जो अभी सिक्स शेड्यूल का अवेयरनेस कर रहे हैं उसका क्रेडिट JA Kathar सर में जाता है, वो बोलना चाहते हैं 100% अगर वो लोग अभी बेसिकली सीधा सीधी बात बोलेगा तो वो लोग अभी MLA इलेक्शन को लेकर थोड़ा डर गया वो लोग, वो लोग मालूम है कि बाकी चीज़ से तो हम लोगों ने फेल हो गया, MP में जैसे तैसे निकल गया, मतलब नॉन ट्राइबल का वोट लेके हम सीधा सीधी बोलता है, हाँ नॉन ट्राइबल का वोट लेके वो लोग बच गया, लेकिन MLA इलेक्शन में वो लोग बचने का थोड़ा मुश्किल लग रहा है, तो इसलिए वो लोग सिक्स शेड्यूल के बारे में बात करेगा तो हम लोग उन भी सिक्स शेड्यूल के बारे में केयर करता है, हम लोग उन भी चिंता करता है, वो दिखाने के लिए यही है मतलब एक्चुअली। आपको मैं एक लास्ट क्वेश्चन करना चाहूँगा, आप कार्बी आंगलोंग और दिमाहसो युवा को आप क्या एडवाइस देना चाहेंगे? देखो पैसा सबको भी ज़रूरी है, सबको ज़रूरी है पैसा, वो हम समझता है, लेकिन आप सही रास्ता में चलो, अपना काम में फोकस करो, अपना टैलेंट में फोकस करो, आप कहीं जगह में भी हो, आप गरीबी से निकला होगा कहीं से भी हो, लेकिन आप एक टैलेंट एक नॉलेज को लेके आप लोग चलो, सक्सेस मिल जाएगा एक ना एक दिन, मिल जाएगा हार्डवर्क करो मिल जाएगा। सो हम ये कहना चाहता है कि हमारा कार्बी आंगलोंग में और डिमा हासाओ में भी पोटेंशियल है पूरा, कार्बी आंगलोंग इज़ द लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट, दोनों मिला के डिस्ट्रिक्ट इज़ द लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट, रिसोर्सेस भरपूर है यहाँ में, हाँ रिसोर्सेज भरपूर है, अभी हम लोग को बोलने से तो मार्केट अभी शुरू भी नहीं हुआ है, दो तीन ही जगह है जिसको टाउन बोल सकता है, बाकी तो अभी तो टाउन भी नहीं बनाया है ना, बहुत सारा एरिया, तो वो सब टाउन बनेगा ना, मार्केट बनेगा और भी मार्केट्स निकलेगा, मार्केट मतलब बिजनेस अपॉर्चुनिटीज निकलेगा, अभी तो शुरू नहीं हुआ है हम लोग का खेल, तो शुरू नहीं हुआ है अभी, खेल शुरू होना बाकी है, यहाँ से बड़ा बड़ा आप लोग कौन बिजनेसमैन बन सकेगा, हाँ क्या क्या चीज़ का बिजनेस कर सकेगा, पोटेंशियल अनलिमिटेड है, इसलिए हम बोलना चाहता है कि काउंसिल के ऊपर में डिपेंड करके हम ये EM के पीछे में जाके हम उसको सार सार बोल के हम उसको साथ में जिम में जाके बॉडी बिल्डर बनेगा तो शायद हमको अच्छा लगेगा, हाँ हम उसका फोटो खींच के खाली अपलोड करेगा तो हमको कुछ दे देगा, हाँ हमको शायद हमको एक टू म्यूजिक वीडियो बनाने के लिए पैसा मिल जाएगा, हमको एक टू कार्बी फिल्म में हमको एक टू स्पॉन्सर मिल जाएगा हीरो बनने के लिए, वो सब लाइन में खाली सोचने से नहीं होगा, आप लोगों हार्डवर्क करो,
ईएम सीएम के पीछे में बैठ के हम उसको लेफ्ट हैंड राइट मैन बनेगा, कुछ खुजरा पैसा मिलेगा हमको, कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा, उसमें मत जाओ। कितना लोग को मिलेगा वो, कितना लोग को मिलता है बोलो? कार्बी आंगलोंग इतना पॉपुलेशन में ये सब कितना है आसपास घूमने वाला? 100, 200, 300, बाकी का क्या होगा? इसलिए आप लोग सही रास्ता में चलो और पॉलिटिकली कॉन्शियस हो, पॉलिटिकली कॉन्शियस हो। सिक्स शेड्यूल में क्या लिखा है उसको एक किताब जैसा, जैसे कि आप मैथ साइंस पढ़ता है, सिक्स शेड्यूल को एक किताब जैसा पूरा पढ़ो, पूरा बाय हार्ट करो उसको। आर्टिकल 244 ए क्या है उसको बाय हार्ट करो और कॉन्स्टिट्यूशनली आप लोग आगे बढ़ो। हम लोग को ऑटोनोमस स्टेट मिलने के बाद में देखो हम लोगों ने इसको वन ऑफ द मोस्ट डेवलप्ड प्लेसेस हम लोगों ने बना सकेगा, वही मेरा मैसेज हम देना चाहता है। धन्यवाद जुथाई। হয় ভাল লাগিছে। আচলতে দানিয়েল লাংথাফাই ডিফু চহর স্থিত যা রংখেলান ইয়াত ডন বস্কোর সন্মুখত যা অল পার্টি হিলস লিডার্স কনফারেন্স চমুকৈ এ পি এস এল সি অনশন কার্যসূচীত অংশগ্রহণ করে আসলে মনের চিন্তাধারাবুর এনেধরণে ইয়াত উল্লেখ করেছে। আর যা কার্বি আংলংত এতিয়া বিজেপি সরকারে যেওঁলোকে সিক্স শেডিউলের উপর যা সজাগতা সভা আয়োজন করে আছে সম্পূর্ণ ক্রেডিট কিন্তু জিআই কাঠার কষ্ট করা ফল বলে মানে উল্লেখ করেছে। আর যুব প্রজন্মক তরফের পর যথেষ্ট উপদেশমূলক কথা রাখিছে, ধন্যবাদ জানাইছে এইভাবে। আর আসলে এ পি এস এল সি হোক বা কার্বি আংলংর বিভিন্ন রাজনৈতিক হোক বা বিভিন্ন ক্ষেত্রের বা বাতরিবর এনে ধরনের আপনার ভিড়র মাজতো কিছু ব্যতিক্রমভাবে আপনার দেখাবলে নিশ্চয় যত্ন করিম। কিন্তু আজির এই যা রিপোর্ট আমি এইখিনিতে সমাপ্ত করছো, সকলকে পুনের ধন্যবাদ। কুরবাংথু নাংলিতুম হেম চিকিমিক বম্মা নাংলিতুম আফান আনাম কিজুম পেন সিমেন্ট রড টিন টাইলস লাপেন ইংহাপেন চেংলক আসন আসন হেম কিকিমা হরমু আকে মেনেই সিতা আনাম কিজুম পেন নাং ইকজিমা নাং ইকজি পুলতাংতে নাংলিতুম আফান বেরটাকমে ডিফু আহিতিয়া লং কেডো নং নাম চিঠান ক্লং আকলাত গ্লাস টর্নার আলং নাংলিতুম হেম কিকিমা ফান কেনাংজি আসন দো আন্তা নন পেনকে লং পরিপো নাংলিতুম হেম কাছে কি মাহুত মেসেন মেসেন কেনাংজি আসন ডিফু আহিঠিয়া লং লং নেদেত আজক নগাঁও গুৱাহাটী দামনাং ককমা নম পেনকে মাথা নাং নেল হেম আলং কেনাংজি আসন আনকে জয় কে লাপেন আনাম কিজুম পেন নাংলিতুমা হেম ঠিক কুপ আলং আমাত লং পনিক নাংলিতুম হেম চিকিম ইক বম আমাত কেনাংজি আসন দ আন্তা কেনামজি আফান আকিসুং দকক কুলতে নম পেনকে সুং নাং নেল আংটন আহরমুতা আনাম কি জুম লাপেন আকে মেনেই মাতে কোয়ালিটি আহরমু জয় কে পেন নং নাম কাছে থাং ক্লং আকুলাত গ্লাস কর্নার আলং লং পরিকপ হেম কাছে কিম আহরমু কপিসি কেনাং ইকজিমা আনাম কি জুম পেন চেংলক আনাম কে সো আহরমু আন্তা লং পরিকপ লাসি পাদের দে পিন পেন নং নাম কাছে থাং ক্লং আকুলাত গ্লাস কর্নার আলং হুমরিক দম আদিম লাকে রং খেলান লাপেন ডিফু আইটি জামবলিয়া থন আকুম লে আদুং লাপেন ধরমনালা আনপার্টা পানবাড়ি আলং কেটো নং নাম কাছে থাং ক্লং আকুলাত গ্লাস কর্নার আলং হুমরিক ন লাপেন আং টন আলাম কা চিনি পামেজি লাপেন কা জুজি আফান পুরা 9957013817 আলং হুমরিক নম